दादी के विनम्र घर में नरम धूप आती है जो कमला के चारों ओर शांत हवा में नाचते हुए धूल के कणों को रोशन करती है। कमला, जिसके चेहरे पर उम्र की शांत एकांतता छपी हुई थी, बाहर चहचहाती एक छोटी चिड़िया चंचल को देखती है। हफ्तों बाद चंचल, जीवंत पक्षी, चंचलता से कमला के बालों को खींचता है। उसके छोटे पंजे एक कोमल आलिंगन है। कमला की उंगलियां चंचल के पंखों को कोमलता से सहलाती हैं। उसकी आवाज स्नेह की एक मधुर धुन है। मुलायम रात की रोशनी में कमला ऊँघ रही है। उसका नन्हा पक्षी चंचल पास में दुबका हुआ है। एक अचानक झटके से वह जाग जाती है। उसकी आंखों में डर है, रंगों का एक धुंधलापन। चंचल धीरे से कमला के गाल पर उतरता है, अपनी छोटी चोंच से उसे धीरे से सहलाता है। कमला के होठों पर एक छोटी सी मुस्कान आ जाती है। जैसे ही वह चंचल को सहलाती है, उसके परेशान दिल पर शांति की लहर